गुड इवनिंग एवरीवन। आप देख रहे हैं ब्रोजिट एलएस। सो ये एक सिरप है जिसको आप ले सकते हैं अगर आपका काफ में और म्यूकस में कुछ प्रॉब्लम है। सो आपका खांसी दूर हो जाएगा इसे पीने के बाद। तो आप देख सकते हैं इस 100 मिलीलीटर का है और इसका प्राइस 87 रुपये तक पड़ेगा। और इसको बनाया है एलेम्बिक लिमिटेड कंपनी ने। मेनली कफिंग और अगर म्यूकस में कुछ प्रॉब्लम है, खांसी है, तो यूज़ हो सकता है। अगर ब्रेथ लेने में कुछ प्रॉब्लम है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, तो आप यूज़ करिए। चेस्ट टाइटनेस है तो यूज़ करिए। ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज है तो यूज़ करिए। ब्रोंकियल एज़मा है तो यूज़ करिए। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है तो ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। COPD है तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये सब आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर जब आप ये यूज़ करेंगे उसके तुरंत 5 से 30 मिनट में आपका फ़ायदा मिल जाएगा। तो आप यूज़ कर सकते हैं। कभी भी यूज़ कर सकते हैं, खाने के बाद में भी और खाने के पहले में भी आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ज़रूर आप ये काम कीजिएगा, रेगुलर एक ही टाइम में आप यूज़ करिएगा तो इसमें काम ज़्यादा होता है। इसमें लेवो साल्बुटामॉल है जो एक एड्रेनर्जिक रिसेप्टर है इसमें। और एम्ब्रॉक्स एम्ब्रॉक्सॉल है जो एक ड्रग जो फ्लेम को ब्रेक करता है और उससे काफ को निकल में आने में आसानी होता है। इसमें और एक ग्वाइफेनेसन है जो एक ग्लाइसेरिल गुआया कोलेट भी नाम से भी जाने जाता है। तो इसमें लेवोसाल्बुटामोल, एम्ब्रॉक्सॉल, ग्वाइफेनेसन, इस तीन केमिकल का मिश्रण से बना है और तीनों ही काफ को ब्रोंकाइटिस से दूर करने में आसानी करता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और क्लिक द हिट बटन। फिर एक मेडिसिन लेकर आपके पास आऊँगा। अगर आपका कुछ इस वीडियो से कुछ देखकर अगर आपको कुछ कहना है तो आप ज़रूर कमेंट में कीजिए। थैंक यू।